पशुटीए हेले कौन है से भी आज खूब खुशी पाटी तार फिटुनी सत हेले से भी कालिया पाई श्रीक्षेत्र में रही श्रीमंदिर को चढ़ी से निजको धन्य मनुछि कालियार आनंद बजार रे खाउछि भक्तों मुहरु जय जगन्नाथ शुणी खूब खुशी होउछि। महाप्रभु हेउछन्ति श्री जगन्नाथ से जगतर नाथ ए जाति तांकु नहीं गौरव करे कारण से समस्तंकर तांका संतान एठी समस्ते मनीष हेउ कि माकड़ कि अन्य केही समस्ते तांकर से भी समस्तंकर विश्व प्रसिद्ध घोष यात्रा पाई बड़दाण्डरे लहड़ी भांगुछि जनसमुद्र समस्ते कालिया प्रेमरे भिजुछन्ति तारी भितरे ए छार मांकड़ठा बाद बा पड़िब केमिति श्रीमंदिर उपरे थाई फूल सह खेलुछि सते जेमिति से कालियार ए घोष यात्रा रे खूब खुशी अछि। साधारणतः मांकड़ को हनुमान को रूप बोली कहा जाए बाहुडारे एठी जेमिति हनुमान निजे उपस्थित रही खूब खुशी होउछन्ति। श्रीमंदिर रे हनुमान कर भूमिका अत्यंत स्वतंत्र और आध्यात्मिक महत्वपूर्ण परंपरा अनुसार प्रभु जगन्नाथଙ୍କ सेवा और श्रीक्षेत्र सुरक्षा पाई श्रीमंदिर विभिन्न स्थान रे हनुमानଙ୍କ विभिन्न रूप पूजा पाती भक्त मानଙ୍କ विश्वास रे हनुमान श्रीक्षेत्र प्रहरी समुद्र गर्जन जेपरी मंदिर नीति रे बाधा न दिए सेथिपाई हनुमान शब्द को रोकिथिबा विश्वास रही। यह श्रीमंदिर लोकप्रिय परंपरा कथा मानଙ୍କ मध्यरु गोटिए बोली कहा जाए। अन्यपटे चक्रतीर्थ निकटरे रहिछन्ति बेड़ी हनुमान लोक विश्वास अनुसार समुद्र जल सहर को प्रवेश न करिबा पई हनुमान को बेड़ी पकाई रखा जाइतिला सेथिपई तांकर एही ना रथ यात्रा समय मध्य हनुमान को श्रीजू मानक रक्षक भावे स्मरण करा जाए। रथ यात्रा सह जड़ित अनेक लोक कथा और परंपरा रे हनुमान उपस्थिति उल्लेख रही। हनुमान भगवान विष्णुंकर अवतार श्रीरामंक परम भक्त श्री जगन्नाथंकु मध्य विष्णुंक स्वरूप भावे पूजा करा जाए तेणु वैष्णव परंपरा रे हनुमान को जगन्नाथंक निष्ठावान सेवक और श्रीक्षेत्र रक्षक भावे सम्मान दिया जाए। अर्थात काल्पनिक किछि